Very good morning. Very good morning to one and all. Yes, so we'll do some quick sentences and then we'll proceed further, right? Today I didn't receive any homework from your end, right? So I have no idea why I haven't received any homework. Please let me know in the chat box if you have sent the homework. Yes, very good morning, all of you. Okay. Okay, let's me start now. So yesterday we had seen the sound double O, oo and oo, okay? That is one is long and short, right? We had seen. So let's read this and see where long sound is coming, where short sound is coming. Clear? All right. Okay, now let me take my red pen and we'll see that where exactly we are getting the sounds. He is a sight word, right? He went, to, the, z, कहाँ आ रहा है जू where will it come आ रहा है ना तो यहाँ पे बड़ा साउंड है ना बराबर जू you will not say he went to the z ऐसा नहीं बोलेगा ना do not be a fool okay fool digraph again fool so fool where it will come लंबा फूल फुल नहीं है फूल है ओके द गर अगेन ये भी बड़ा वाला है ग्रूम हैड हिस फूड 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 नहीं है फूड ओके इट इज ए बून बून टू at get good अभी गुड कहाँ पे आएगा गुड तो छोटा वाला आएगा गुड नॉट गुड ये गुड नहीं पढ़ते हैं हम गुड पढ़ते हैं सो स्मॉल साउंड गुड गुड कुक अगेन ये भी स्मॉल कुक ओके इट इज अ boon to get a good cook क्लियर सो बून माने ऊ पढ़ रहे हैं हम लोग तो यहाँ पे हिंदी में भी मैं लिख के बता रही हूँ ऊ है ये उह है क्लियर राइट सो इट इज अ बून एक वर है एक अच्छा कुक मिलने के लिए लाइफ में यहाँ पे तो कुक मिलना ही बहुत मुश्किल होता है और अच्छा कुक मिलना मुश्किल होता है ओके राइट अगला he took he took okay he took the book तो ये सब क्या हुआ स्मॉल टूक नहीं पढ़ेंगे बुक नहीं पढ़ेंगे हम टुक टुक द बुक टू क यहाँ पे क्या कर रहा है ch क्या साउंड कर रहा है क साउंड कर रहा है स्क ऊल तो ऊल यहाँ पे क्या हुआ बड़ा ऊ की मात्रा आ गया हो स्कूल नहीं बोलेंगे हम स्कूल क्या बोलेंगे हाउ डू वी प्रोनाउंस दैट स्कूल सो वील से बिग ऊ की मात्रा राइट सो शी स्टूड तो यहाँ पे क्या हो रहा है छोटी ई की मात्रा छोटी ऊ की मात्रा स्टूड नहीं है ऑन द stool again the short one so stool sorry stool में long आएगा ना sorry stool नहीं है stool correct so again he took the book to the school okay to the school she stood on the stool I took a took a spoon बड़ी है टुक छोटा है टुक टूक नहीं है टुक है स्पून में बड़ी बड़ी ऊ की मात्रा बड़ी ऊ है ऑफ यहाँ पे देखिए डायग्राफ आ रहा है डायग्राफ आ रहा है रूम मशरूम सो आई टुक अ स्पून ऑफ मशरूम I understood ये क्या हुआ प्रीफिक्स हुआ
अंडर, अंडरस्टूड, अंडरस्टूड। ओके, बट ऐसे ब्लेंड करना है बड़े वर्ड्स को, सब साउंड्स पढ़ के फिर जोड़े बिना अंडरस्टूड ऐसे नहीं पढ़ने का। अंडर डर, अंडर स्टूड, अंडरस्टूड। द कॉन्सेप्ट। अब यहाँ पे देखिए सी जो है का साउंड कर रहा है, उसके बारे में हम रूल्स में पढ़ेंगे हम। ओके, कॉन्सेप्ट बाई, बाई आई जो है, आई वाई जो है आई का साउंड कर रहा है, मैंने बताया हुआ जब भी आई का साउंड आए लास्ट में तो वाई डालोगे आप। ब आई, जैसे माई में भी देखा आपने, आई ऐसे नहीं डालते माई। तो वाई जो है आई का साउंड, ई का साउंड सब में आता है, मैं बताऊंगी वो रूल्स में आपको ये सब आएगा। न, ऊन, नून। सो आई अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट बाय नून। तो 12 बजे के अंदर ही मुझे वो कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। क्लियर? एनीथिंग एल्स? एनी डाउट्स इन डबल ओ साउंड्स? तो कल हमने देखा था कि डोर नहीं पढ़ना आ रहा है करके, मुझे आई थिंक किसी स्टूडेंट ने पूछा था। आई थिंक इंदु जी ने, आई डोंट नो, ज्योति जी ने, आई थिंक सो, यस ज्योति जी ने पूछा था। मैं बोर्ड रब करूं? सॉरी, रब कर दिया फर्स्ट टू सेंटेंस। मैं बोर्ड रब करूं या 2 मिनट वेट करूं? अगर रब कर सकती हूँ तो थम्स अप दीजिए। यस, वेट कर रही हूँ। ओके, आई कैन रब द बोर्ड। यस, यस बता रहे, मनोरमा बता रहे सॉरी, कल मोबाइल रिचार्ज नहीं था। ओके, नो इश्यूज। राइट, सो लेट्स गो नाउ फर्दर। तो हमने देखा था कि कल ये जो डोर, डोर दिख रहा है, यस आई विल राइट इट। हाँ, ये डोर जो है, अभी फ्लोर, तो बहुत कम वर्ड्स है, 1% या 2% वर्ड्स है जहाँ पे जो है ओ का साउंड निकालता है। यहाँ पे क्या है? ओ, जो ओ है ना हमारा, ये हुआ अ, ये हुआ ओ, करेक्ट? ये हुआ अ, ये हुआ ओ, तो यहाँ पर ये ओ का साउंड निकलता है। द ओर, ई ओर। तो ये भी डायग्राफी है, मगर यहाँ पे सिर्फ फ्यू वर्ड्स हैं, जैसे कि यहाँ पे इसको, ये भी है। इसमें प्रोनाउंसिएशन जो है यूके और यूएस में, ब्रिटिश और अमेरिकन इंग्लिश में अलग अलग होता है। ब्रिटिश में इसको बोलते हैं पोर, पोर, पुअर भी बोलते हो आप लोग, पुअर करके बोलते हो। तो अमेरिकन इंग्लिश और ब्रिटिश इंग्लिश का सिर्फ फर्क होता है। तो इज अ पोर, इज अ पोर पर्सन, इज अ पोर पर्सन। तो ओ का साउंड आएगा, यहाँ पर ही आएगा वो। और कभी कभी जो है बड़ी यू, यू का साउंड आता है, मीन स्मॉल यू का साउंड आता है, जैसे कि ब ल आ, अम्ब्रेला। अम्ब्रेला का क्या साउंड है? आ, ब ल अड, ब्लड। फूल में तो ओ आ रहा है ना सितारा जी, फूल डूल कोई वर्ड नहीं होता बेटा इंदु। सितारा जी आप भी आपका नाम बदलिए, फूल में तो ऊ का साउंड आ रहा है ना बेटा। ये वाले जो हम देख रहे हैं एक्सेप्शंस हैं, इनको हम साइट वर्ड्स भी सिखा सकते हैं, या एक्सेप्शंस करके जो रूल नहीं मानते हैं करके भी सिखा सकते हैं, या तो ऐसे अर्थ के साथ सिखा सकते हैं कि कभी कभी जो है डबल ओ जो है ऑ का साउंड करता है, नहीं तो ऑ, आ का साउंड करता है। ओ का साउंड क्या है? ऑ। और यू का साउंड क्या है? अम्बला, आ, आ, आ। तो ब ल अड, अड ब्लड, फ्लड, फ्लड। तो ये सब जो है आप बोलोगे कि ऐसे वर्ड्स में जो है यहाँ पे यू का साउंड, यू का छोटा साउंड किया है, और यहाँ पे ओ का छोटा साउंड किया है, जो आ, ड, ओ, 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 आई मीन दो, ओ, ओ, और सॉरी, जो अच्छा ओ का लंबा साउंड किया है, ड, और, डोर।
floor, floor. Okay, like yeah, ad, ah. Right? So only few words are there. You can note it down. Not many words are there. और एक टिप है, जब भी आपको टिप में बोलूं उसका मतलब ये कोई रूल नहीं है, मगर फोनिक्स एक्सपर्ट्स ने ऐसा देखा है कॉमनली, जब डी और के पहले ऊ का साउंड आता है तो छोटी ऊ लगाओगे. ओके. माय कैमरा इज गेटिंग स्विच्ड ऑफ ऑन द ओन. आई हैव नो क्लू. वायर कांटेक्ट लूज है लगता है. बार बार स्विच टर्न ऑन टर्न ऑफ हो जा रहा है. तो ओके. सो देन टिप जो है डी और के, जैसे कि अभी हमने शुक, यहाँ पे कौन सा आया? शुक, ऊ आया ना. ओके, शुक. और डी में बाय द गुड. बहुत सारे वर्ड्स में मोस्टली अप्लाई होता है, जहां पे आपको टिप है कि डी और के पहले ऊ की साउंड आए तो मोस्टली छोटी ऊ ही होती है. और दूसरा दूसरा टिप क्या है, जब बड़ी ऊ कब आएगा? जब एन एम और एल के बिफोर. एन एम जैसे मून हो, नून हो. ओके. और लूम हो. ओके, मैं देखती हूँ यहाँ पे वर्ड्स. नून, लूम, और एल में फूल, जैसे यहाँ पे लिखा है फूल. तो ऐसे जब एंड में जो है ओ ऊ साउंड आने से एन आ रहा है और यहाँ पे ऊ है, तो आप उच्चारण ऊ ही मोस्टली करोगे. ये टिप है, ये रूल नहीं है. ओके. एक से आइडेंटिफाई किया है कि मोस्टली ऐसा होता है. ओके, तो ये भी लिख लीजिए. ये टिप जो है, डी एंड के पहले ऊ का साउंड आया तो आप उह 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 शॉर्ट ऊ पढ़ोगे. और एन एम और एल के पहले ऊ का साउंड आया तो ऊ ऊ नहीं बोलोगे, ऊ बोलोगे. राइट. जैसे ब्रूम है, स्टूल है. देखिए स्टूल, इसको स्टूल नहीं पढ़ते हैं हम. स्टूल. ब्रूम नहीं पढ़ते हैं हम. ब्रूम नहीं पढ़ते हैं, ब्रूम ऊ पढ़ते हैं. ओके, ये सब वर्ड्स हमने कल ही देख लिया है. तो अभी टिप सिर्फ लिख लीजिए. ऑल राइट, मैं बोर्ड रब कर रही हूँ. एनी डाउट्स? अनीता जी, आपने क्या लिखा है? स्पेलिंग कुछ गलत है लगता है. और इंदु पटेल जी, आप भी क्या लिखे हैं? स्पेलिंग गलत है लगता है. ग्लू डूल कुछ लिखे हैं. you have to write words which make sense. Okay, right. So today what shall we learn? Should I will give you today very important, on Monday we'll have very important topics, so all of you make sure you attend the class. Okay, Monday को हम एक नया सीखने वाले हैं, तो आप लोग make sure you attend the class. तो आज हम ओ, हिंदी में जो ओ है वो सीखने वाले हैं, जो ओ ए है. ओके, क्या है? ओ ए है. ओ ए वर्ड्स. ओके. अभी देखिए यहाँ पर मैं लिख रही हूँ ब ओ, ब ओड. ओ, ओ हिंदी में ओ होता है ना इसको, तब ब ओड, बोड. You can write these type of words. क ओड, कोड. और अभी ओ जो है दो तरीके के होते हैं. ओ डब्ल्यू भी ओ होता है. ओ ओ ए भी ओ होता है. क्लियर? अच्छी तरह सुन लीजिए. ओ डब्ल्यू भी ओ होता है. ओ ए भी ओ होता है. ओ का साउंड जब आपको लास्ट में सुनाई दे तो ये वाला लिखोगे, जैसे कि बो और रो ऐसे होता है. तो ऐसे वर्ड्स ओ जब सुनाई देता है तब आप ये लिखोगे. जब आपको बीच में और पहला सुनाए, जैसे ओट्स है, ओट, ओट मील करके होता है, म ईल. ये हमने देखा हुआ है, ई करके साउंड कर रहा है. देखिए यहाँ पे ये ओट, ये ओट मील करके वर्ड है. तो ओट मील ऐसा है, तो यहाँ पर ये ओ में आएगा. ये देखो मैं ऐसे लिख देती हूँ.
ये ओ है, ये भी ओ है। जब लास्ट में आएगा ये लिखोगे, जब मिडिल में और बिगिनिंग में आएगा यू विल राइट दिस। इज इट क्लियर? मंजरी जिंदाल सेज गोल, वेरी गुड। मनोरमा सेज कोट, इट्स ऑलरेडी रिटन बेटा। मंजरी जिंदाल गोल। So what is the sound is coming? O, O. Then we come as float. Float, float. Toast, toast. Right? Toast, toast. Next, what can we write? We can write roast. रोस्ट, रोस्ट। अभी मैं बोलती हूँ, आप साउंड करके लिखिए। बोर्ड में लिखने से पहले मैं डिक्टेशन देती हूँ आपको। आप लिखिए, आप लिखिए। लोफ, ल ओफ। कितने साउंड है? ल ओफ। तो आप पहचान पा रहे हो क्या क्या लिखना है? ल माने हमको ल लिखना है। ओ माने हमको क्या लिखना है? हमको ये वाला ओ लिखना है। और फ माने हमको क्या लिखना है? फ लिखना है। तो ऐसे डिक्टेशन वर्ड्स हम देते हैं बच्चों को, तो बच्चे पहचानते हैं कि इसमें 3 साउंड है। और इनिशियली डिक्टेशन देने के टाइम में ऐसे स्पेलिंग ब्रेकअप करके दीजिए। वेरी गुड, सब लोग बहुत बढ़िया लिखे हैं। अभी अगला लिखिए। कोल, कोल, क ओ ल, 3 साउंड है। क ओ ल लिखिए, मैं देखूं कैसे लिखते हैं कोल। ऑल ऑफ यू टाइप, हाउ डिड यू राइट कोल? आप लिखिए, वेरी गुड। सितारा जी बोल रहे हैं क ओ ल, देखिए ओ आ गया। क ओल, कोल, वेरी गुड। एवरीवन वेरी गुड। रेणु गुप्ता वेरी गुड, मंजरी वेरी गुड, कालिंदी वेरी गुड, ज्योति, सबने बहुत बढ़िया लिखा। रीना देवी वेरी गुड, इंदु पटेल, पूजा देवी वेरी गुड, गुड गुड। तो ऐसे ही बच्चों को भी आप साउंड सिखाने के बाद आप ऐसे साउंड्स बोल के उनको डिक्टेशन वर्ड्स लिखा सकते हैं। अभी मान लीजिए आपने होल लैंग्वेज में पढ़ा, मैं कोल बोलूं तो आप कैसे पहचानोगे? कोल में सी आएगा, ओ आएगा, ए आएगा, एल आएगा? नहीं हो सकता है ना। तो बच्चे को रट्टा लगाना पड़ता है। COAL कोल, COAL कोल, ऐसे पट्टा लगा के पढ़ता है। मगर अगर ये ओ अभी ओल का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो इजिली बच्चा लिख पाएगा और आप भी लिख पाएगा। अभी अगला लिखिए। फोम, फ ओ म, 3 साउंड है। फ ओ म, फोम लिखिए। देखो, वेरी गुड, रेणु देवी ने लिख दिया फ ओ म। तो फ लिखा, ओ लिखा, म लिखा, फोम। सितारा जी ने भी लिख दिया, वेरी गुड। इंदु पटेल, आप एफ को मिस कर दिया है, वेरी गुड। अभी आप लिखिए लोड। अभी मैं ब्रेकअप नहीं कर रही हूँ, मैं आपको लोड ऐसे बता रही हूँ। आपको ही फाइंड आउट करना है कितने साउंड है उसमें। लोड, हाँ। तो आपको पहले आप ऐसे खींच के बताओगे बच्चों को, फिर बाद में आप उसको फास्टली लोड। तो लोड में बच्चा दे ल ओ ड, ऐसे ल ओ ड, लोड, ल ओ ड, लोड। वेरी गुड एवरीवन। इंदु, सितारा, मनोरमा, पूजा देवी, एवरीवन has typed, रीना देवी, एवरीवन वेरी गुड, ज्योति, एवरीवन गुड जॉब। सो लोड, फिर लोन, ल ओन, लोन। ओके, ल ओन, लोन। तो हम पहले ये सब खत्म करेंगे, फिर बाद में OW पर भी जाएंगे। पहले से आपको बता दिया ओ का 2 होता है। ओके, जैसे हमने AI और AY में देखा था कि AI जो है बीच में आता है, AY जो है लास्ट में आता है। वैसे OA जो है मिडिल और स्टार्टिंग में आता है, और OW जो है लास्ट में आता है। ओके, उसके बाद में र ओड, रोड, र ओम, रोम, स ओक, सोक, ख ओच, खोच, ख ओच। यहाँ पे देखिए कितना हुआ, 5 लेटर्स हैं मगर 3 साउंड ही हैं। ख ओच, कोच। ओके, वेरी गुड। अभी आप ही लिखोगे, मैं बोलूं वापस आपको डिक्टेशन दूं? आप लिखिए थ्रोट,
थ र ओ ट, कितने हुए? थ र ओ ट, 4 साउंड्स लिखने हैं आपको। थ, ट नहीं है बेटा ज्योति सोनी जी, थ थ। हाँ, रेणु गुप्ता ने बराबर लिखा है, थ्रोट, वेरी गुड। थ र, थ बोला मैंने, ट नहीं बोला, ट्रोट नहीं बोला, ये ट्रोट। तो बच्चा अगर ऐसा लिख लिया तो उसको सिर्फ यहाँ पे बता बेटा मैंने ट नहीं बोला, थ बोला, थ्रोट है, थ्रोट। हाँ, बाकी सब लोग, रेणु गुप्ता, कालिंदी, ज्योति सोनी, रेन्या देवी सब बराबर लिख रहे हैं, इंदु पटेल, मंजरी जिंदाल, एवरीवन, थ्रोट। किसी का नाम मैंने लेना मैं मिस कर दिया तो डोंट फील इट, ओके, डोंट टेक इट योर हार्ट। ओके, मैं कोशिश कर रही हूँ चैट बॉक्स में देख देख के पढ़ने का आपका नाम भी। वेरी गुड, थ्रोट, थ्रोट। अभी दूसरा लिखिए, मैं बोल रही हूँ, कोस्ट, कोस्ट। कितने साउंड है कोस्ट में? लिखिए कोस्ट, साउंड करके लिखिए, स्पेलिंग आता है करके मत लिखिए प्लीज। के वाला, ज्योति जी आपने ये क लिखे हैं, वेरी गुड, गुड जॉब, मगर हम मैंने इसको कोस्ट लिखना है। तो ये रूल भी हम सीखेंगे, जब मैं रूल सिखाऊंगी तब सिखाऊंगी आपको कब ये सी डालना चाहिए, कब ये के डालना चाहिए, कब ये दोनों में से कौन सा क लगेगा करके। वेरी गुड अटम। तो आपने साउंड करके लिखा है इसका मतलब ज्योति जी, इसलिए आपने बराबर ये लिखा है, मगर एक्चुअल स्पेलिंग ये है, ये गलत है। गुड। बाकी लोग, पोस्ट, कोस्ट, रेणु गुप्ता आपने पोस्ट लिखा है, नहीं मैंने पोस्ट नहीं बोला था, कोस्ट बोला था, क क क। हाँ देखिए अभी, क ओ स ट, क ओ स्ट, वेरी गुड, कोस्ट। देखा आपने कोस्ट कैसे लिखा हमने? मनोरमा, एवरीवन रोट वेरी वेल, अनिता देवी वेरी गुड, कोस्ट। और पूजा देवी आपने ऐसा लिखा है, ऐसे क्यों लिखा है? क और कॉर एस्ट, कॉरेस्ट, ये कैसे पढ़ते हैं हम? क और एस्ट, ऐसा कोई वर्ड नहीं है, फिर भी हम ब्लेंड करके पढ़ पाएंगे फोनिक्स में। क्रॉको और एस्ट, कॉरेस्ट, कॉरेस्ट करके एक वर्ड नहीं है, फिर भी मैं ब्लेंड करके पढ़ पाई। देखिए ऐसे इसीलिए बोलते हैं फोनिक्स इंपॉर्टेंट है, कोई अनजान वर्ड आए तो भी उसको ब्लेंड करके हम पढ़ पाएंगे। क और खॉर, खॉर, एस्ट, खोरास्ट। ओके, इसी को ही बोलते हैं फोनिक्स की ताकत, अनजान वर्ड भी आए तो हम पढ़ पाएंगे। ओके, पोस्ट। तो मैं और भी वर्ड्स लिख रही हूँ अभी। ये क्या हुआ? स ओप। तो आप है ना, ऐसे इसमें से कौन सा आएगा चुनना है बच्चे को, इसमें से कौन सा ओ आएगा? ये वाला ओ आएगा कि ये वाला ओ आएगा? बहुत इजी है, क्योंकि बीच में आना है तो ये वाला ही आएगा, तो मैं ये वाला ही लूंगी। ठीक है ना? ऐसे भी एक्सरसाइज आपके छोटे बच्चों को आप करा सकते हो, आप भी ऐसे प्रैक्टिस कर सकते हो। ठीक है ना? वेरी गुड, वेरी गुड, सब लोग ये बता रहे हैं बराबर। तो अभी मैं एक वर्ड लिखती हूँ, आपको बताना है कि उसमें कौन सा आएगा, और वो पढ़ के बताइए कि वो क्या होता है, ये वाला आएगा कि ये वाला आएगा, कौन सा वाला आएगा यहाँ पर। और आएगा तो वो वर्ड क्या बन जाएगा? वेरी गुड, सब लोग बता रहे हैं ये वाला आएगा, ओ। तो ये क्या बन गया, पढ़ेंगे अभी हम। ब ल ओट, ब्लोट, माई बेली इज ब्लोटेड। जब हम हमारे पीरियड्स आने से पहले हम देखे होंगे तो हमारा पेट जो है फूला फूला रहता है, तो माई बेली इज ब्लोटेड, या बहुत गैसी होता है तो ब्लोटेड, बेली ब्लोट हो जाता है ना? तो ये ब्लोट, तो ब्लोट, ब्लोट कब यूज करते हैं? तो ब्लोटेड बेली यूज कर सकते हैं। ओके, या तो कोई बहुत मोटा हो गया तो ही इज ब्लोटेड, पहले से तो अभी देखने में ही इज ब्लोटेड, वो मोटा है बोलने से हम ऐसे भी बोल सकते हैं ही इज ब्लोटेड, कि माने वो बहुत ही वेट पुट ऑन कर लिया है। तो दीज वर्ड्स एंड ऑल यू कैन स्टार्ट यूजिंग इट, राइट? ब्लोट, ओके। देन टोड, टोड यानी कि क्या है? टोड एक क्या, फ्रॉग जैसे ही ब्राउन कलर में रहता है, फ्रॉग।
ओके, फ्रॉग होता है ना, फ्रॉग है, फ्रॉग, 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 फ्रॉग हरा कलर में रहता है, ये ब्राउन कलर में रहता है, टोड। ओके, नेक्स्ट आई कैन राइट। अभी आपको नेक्स्ट मैं लिख रही हूँ यहाँ पे, रोम, पूरी शहर ऑलरेडी लिख चुकी हूँ। ओके, सो आई हैव गिवन यू इनफ वर्ड्स, यू कैन राइट फोम, एवरीथिंग इज रिटन। यू कैन राइट ओक, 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 ओक ट्री होता है, गोट इंपॉर्टेंटली छोड़ दिया हमने, गोट, ग ओट, गोट। ओके, गोट। Yes, so I have given you a lot of words in OA. Soak, soak the chickpeas. चना बना रहे हैं तो पहले हम उसको सोक करते हैं, पानी में रखते हैं बहुत देर, उसको ही बोलते हैं इंग्लिश में सोक। ओके, फोम माने जाग जो होता है, जो सोप में फोम निकलती है, माने जाग जो निकलता है, फोम। ओके, इसमें सबका मीनिंग आपको नहीं आता है तो ऑलवेज यू कैन गूगल इट अप। मैं बोर्ड रब कर रही हूँ। तो अभी हम देखेंगे OW। समय है हमारे पास, हाँ है, 2 मिनट है, हम देख लेंगे। OW का देखेंगे। OW का मैंने पहले ही पता हुआ था, बो और रो, लो, ब ल ओ ब्लो, क र ओ क्रो, फ ल ओ फ्लो। लिखिए लिखिए, मैं देखूं, कहते हैं लिखते हैं। आप लोग ने क्या लिखा है, वर्ष सितारा जी, लोड्स करके, ब्लोट, ओके, बी मिस हो गया लगता है। ओके, तो फ्लो लिखिए, फ्लो, तो फ्लो, तो यहाँ पे ऐसे थोड़े ना लिखेंगे, फ्लो। ओके, ऐसे नहीं लिखेंगे ना, ये गलत होगा ना। ठीक है, ग र ओ ग्रो, स न ओ स्नो। तो देखिए, ये जो कॉन्सोनेंट ज्योति सोनी जी बोल रहे हैं, ग्लो, वेरी गुड, ग्लो। स न, सना, सना ओ ऐसे नहीं पढ़ने का, स न, स्न, स्न, स्न। कॉन्सोनेंट ब्लेंड बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, अगर कॉन्सोनेंट ब्लेंड गलत पढ़ लिया है तो वर्ड ही गलत आएगा। ये भी गराओ ऐसे नहीं पढ़ने का, ग र, नहीं है, वो र है, ग्र, ग्र ओ ग्रो। ओके, अभी आपको ये स्पेलिंग आता है इसलिए आप बोलोगे ठीक है, मगर बड़ा स्पेलिंग आएगा तो अगर आपने गरा ऐसे पढ़ा तो गलत आएगा। ओके, अभी और वर्ड्स लिखते हैं हम। नो हो गया, उसके बाद में ब्लो हो गया, क्रो हो गया। अब ये देखिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हम लोग सब लोग उसको बार बार बाउल बाउल बुलाते हैं, ये बाउल नहीं है, बोल है। जब भी कटोरी लाओ ऐसा बोलना होता है आपको, तो बोल बोलोगे, ब्रिंग मी अ बोल, ब ओल, ये बोल होता है, बाउल नहीं होता है। बहुत सारे लोग इसको बाउल बोलते हैं, इसका करेक्ट प्रोनाउंसिएशन क्या है, बोल। गेट मी दैट बोल, आई विल गिव यू सम ग्रेप्स। ओके, बोल, बोल, ब्रो करके लिखा है मनोरमा जी ने, ब्रो। नो करके लिखा है, स्लो करके लिखा है कालिंदी ने, रेणु गुप्ता ने नो लिखा है, वेरी गुड, इंदु पटेल ने ग्लो लिखा है, नो, मंजरी जिंदाल ने भी लिखा है। बट ये जो है साइलेंट है, वो भी हम पढ़ेंगे रूल्स में, मगर अभी के लिए देख लीजिए, न, न इसका ही साउंड आ रहा है, ये साइलेंट है, न ओ नो, क्योंकि इंग्लिश में ये भी नो होता है ना, ये नो तो जानना होता है, ये तो नाउ हो जाएगा, आउ हो जाएगा, मैं बाद में वो आउ का भी बताऊंगी आपको। ठीक है, ओके, ये नो, राइट, देन शो। ओके, यस, वो लिख लिया है मैंने। ये पढ़िए, देखो मैं, अभी अब मैं डिक्टेशन वर्ड्स देती हूँ, आप लिखो, आर ओ, एरो, एरो,
दो आएगा, आर ओ, एरो। वेरी गुड। सबने लिखा है, मंजरी जिंदाल, रेनू, ज्योति, एवरीवन इज रिटन। अनिता वेरी गुड, रीना देवी, इंदु पटेल, सबने। सो किसी किसी ने ये एक वर्ड आर मिस कर दिया है। ओके, कालिंदी, मनोरमा, एवरीवन हैज रिटन, वेरी गुड। किसी किसी ने ये डबल आर मिस करके ऐसा लिखा है, तो नो प्रॉब्लम, जान लीजिए कि आपको करना है। ओके, नेक्स्ट। अभी लिखिए, मैं और एक देती हूँ आपको, विंडो। विंडो स्पेलिंग आता है करके मत लीजिए, ब्लेंड करके लिखिए, व ए इन ड ओ, विंडो लिखिए। हाँ, वेरी गुड, रेणु गुप्ता, कालिंदी, ज्योति सोनी, अनीता देवी, सबने विंडो लिखा है। वेरी गुड मंजरी। तो कैसे ब्लेंड करते हैं इसमें, व ए इन, विन ड ओ, विंडो। तो मान लीजिए बच्चा लिख रहा है, तो कैसे ब्यूटीफुली लिख रहा है, व ए। तो ये कभी कभी बच्चे विन, विन ए भी लिख देते हैं, तो उनको समझाना पड़ता है। व ए इन, विन ड ओ, विंडो। वेरी गुड, बहुत लोग ने लिखा है विंडो। ओके, तो ऐसे ही लिखिए, पिल्लो लिखिए, पिल्लो, व इन ओ। यहाँ पे आपको मैं एक टिप देती हूँ, एक रूल भी बोल सकते हैं। जब भी आपको कोई बॉल दिखे, बॉल दिखे, बॉल के बाद 1 2 टाइप करोगे, तो आपको वो वर्ड 1 and 2 आएगा, तो ये जो वर्ड है डबल करना पड़ता है। 1 2 आया तो डबल करना पड़ता है ये एल को। अभी यहाँ पे भी देखिए, 1 2 आया तो डबल करना पड़ता है। 1 2 डबल आई डू, 1 2 डबल आई डू। और उसको भी मैं रूल्स में आपको सिखाऊंगी और विस्तार से। अभी समय हो गया है, ठीक है, मैं उसको और भी आपको एग्जांपल्स के साथ समझाऊंगी। एनी डाउट सो फार फॉर टुडेज साउंड, ऑन टुडेज साउंड, ओ डब्ल्यू एंड ओ ए? इफ यू हैव डाउट, टाइप डी, टाइप डी। डाउट है तो डी टाइप कीजिए। और बहुत सारे वर्ड्स हैं, येलो है, फॉलो है, आप चाहिए तो लिख लीजिए, येलो, फॉलो, ताकि आप सेंटेंस लिख के, बिलो, फेलो, ओके, फॉलो, फ ओ ल ओ, फ ओ ल ओ, फ ए ल ओ, ब ए ल ओ, फ ओ ल ओ, फॉलो, फॉलो, फॉलो। समझ आया मैम? ओके। 12 नहीं समझ में आया, क्या बोल रहे हैं आप? 1 2 करके लिखा है, ज्योति सोनी। नहीं समझ आया मैम, या समझ में आया? आप इंग्लिश में टाइप कीजिए, व्हाई कांट यू टाइप अंडरस्टूड, टाइप कीजिए ना। अगर समझ में आया तो टाइप अंडरस्टूड, नहीं समझ में आया तो डिड नॉट, या डाउट करके डी टाइप कीजिए। अगर आपको इतना टाइप करने में मुश्किल हो रहा है तो, डाउट है तो डी टाइप कीजिए। पिल्लो में, पिल्लो में नहीं समझ में आया, ये वाला, प ई ई, वो वाला डबल करने का, मैं वो बाद में रूल्स में समझाऊंगी डबल करने का। साउंड, प ए ई, पिल ओ, पिल ओ। ओके ना, क्लियर अभी? ई, डबल एल आया, डबल आर आया, तो भी आपको सिर्फ एक ही बार साउंड करना है, 2 बार नहीं करने का है। मैं वो तो पहले ही समझा दिया है आपको। प इल्ल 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 करके नहीं बताओगे आप, एक ही बार पढ़ोगे। कोई भी लेटर डबल रिपीट हुआ तो एक ही साउंड करोगे। अभी क्लियर ज्योति सोनी? प ए पी इल, पिल ओ, पिल ओ, जोड़ना आ रहा है ना? ओके, पिल्लो में डबल एल, वो मैं रूल आपको बाद में सिखाऊंगी, जो डबलिंग रूल बोलते हैं। आई विल टीच यू व्हेन वी टीच द रूल्स। दैट्स ऑल फॉर टुडे। एनी अदर डाउट्स? ऑल ज्योति सोनी सेज नाउ इट्स क्लियर। ओके, दैट्स इट। जय विद्या शक्ति, जय भारत, जय हिंद। कुछ बोलना है तो अनम्यूट करके बता सकते हो। गणेश सर, काइंडली अलाउ अनम्यूट। गणेश सर, यू कैन बहुत कुछ। record it, Ganesh sir. मैंने तो Ganesh आज ही sir, खाना बता। Indu Patel, please tell me.
हाँ मैम, आज का क्लास बहुत अच्छा था, आज बहुत अच्छा से ओके, समझ में आया। okay, very good. Yes, Sitara, Manjari, everyone, how did you like the class? Are you getting to learn something new? आपको कुछ नया सीखने को मिल रहा है? जी मैम। ओके, मैम पूरा सीखने मिल रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। वेरी गुड, वेरी गुड। आर यू ऑल, तो आपके घर में आप बच्चों को किसी ने ट्राई करना शुरू कर दिया फोनिक्स? बहुत क्या? अच्छा यस, समझ में आ रहा है मैम। वेरी गुड, गुड। तो आपने बच्चों के साथ ट्राई किया है? क्या आपके बच्चे पढ़ पा रहे हैं? नो मैम। सो प्लीज डू ट्राई इट, व्हाट आर यू वेटिंग फॉर? यस, फर्स्ट आप ही वो देखोगे वो कैसे अहेड रीड करते हैं, जैसे मैंने बताया था आपको। सो यू स्टार्ट टीचिंग, ये फर्स्ट इतने साउंड्स पहले सिखाइए, सिखा के उनको आप मैं कल एक एक्सरसाइज बताऊंगी आपको मंडे को, तो आप उनको ज्वाइन करके पढ़ने का सिखाइए। एट, पैट, ओके। तो इट आ गया, तो सिट, पिट। अभी इसमें से निकाल रही हूं मैं, देखिए। एक तो इसमें सिट आ गया, पिट आ गया, फिर टिप भी, टिप वर्ड्स, टिप, सिप, ठीक है। ऐसे आपको बच्चों को पढ़ा सकते हैं। तो एक एलकेजी जाने वाला बच्चा भी आपको इतने वर्ड्स अगर आइडेंटिफाई कर लिया, ये 6 साउंड, तो भी इतने वर्ड्स आप पढ़ पाओगे। तो दे एवरी वीक यू कैन कीप इंग्लिश, पहले एक वीक यही प्रैक्टिस कराओ, हर एक दिन एक एक साउंड दो, फिर बाद में सब साउंड्स को जोड़ने को बोलो, तो बच्चे बहुत अच्छा पढ़ पाएंगे। ओके, एक खिड़कियां से पूरा करके लगा लो। ओके, टेक केयर। जय विद्या शक्ति, जय भारत, जय हिंद। थैंक यू।